बल्कि वो नेचर के साथ मिलके घर भी बनाते हैं, क्योंकि वो बनाते हैं पूरा बैम्बो से बना हुआ घर। इस घर में हर एक चीज़ जो भी बनी है वो एकदम नेचुरल है। पूरे घर में जो भी सामान यूज़ हुआ है वो सारा बैम्बो है और लकड़ी है। और वो बैम्बो लकड़ी वो सब यहाँ के पास के जंगलों से लाया गया है, क्योंकि यहाँ पे बैम्बो बहुत ज़्यादा तादाद में मिलते हैं, इसलिए इन्होंने पूरे घर में बैम्बो लगाए हुए हैं और बैम्बो से ही बांध कर पूरा घर बनाया हुआ है। और मुझे इन घरों को अंदर से देखने का भी मौका मिला। जूते पहन के आ सकते हैं? अच्छा, हाँ आओ आओ आराम से, कोई टेंशन नहीं। ये चीज़ क्या है? ये हाँ, ये लकड़ी रखने के लिए। लकड़ी रखते हैं।